Okay, this is a forward, this is a super heterotron receiver block diagram. This is a FRF. FRF nothing but your radio frequency which are coming from that RF amplifier, and this RF signal is mixing with that mixer, and in that mixer some of the frequency, some of the another frequencies we have to add it from that local oscillator, and in that local oscillator this frequency will add in the mixer. Okay, and which type of the frequency, higher frequency or lower frequency, we are adding by using the local oscillator. In that local oscillator having this frequency FRF plus IF means whatever the frequency, it may be positive or it may be negative. This type of the local oscillator frequency we are adding from that oscillator, local oscillator, to the mixer. It may be FRF plus IF or FRF minus IF. This is nothing but your some of the addition with the intermediate frequency and some of the difference of a intermediate frequency. Okay, out of this frequency we are adding in the mixer. Then image frequency, how to calculate the image frequency, because when we have to calculate the problem, when you have to calculate the sum of the parameter from that problem, so we have to know, we should have to know the image frequency. In the last lecture we have discussed in the image frequency. Okay, image frequency means what, the one of the replica or one of the mirror image of that given signal. Means agar ek twins hai, twins ka matlab kya hota hai, same as to as copy hota hai, to usko apan kya bolte twins. Waise hi at the output of my IF amplifier some of the image frequency is generated. So this image frequency we have to calculate, or also we can reject the image frequency to calculate the reject the image frequency by using that some formula. So image frequency nothing but the FSR we have to calculate at the output of the mixer or at the output of IF amplifier. FSR is equal to nothing but your FLO plus IF. FLO nothing but your lower frequency plus IF intermediate frequency. ये जो यहाँ से frequency pass हो रही है from that local oscillator, और जो FSI मिल रहा है, new frequency मिल रही है मुझे, उसको बोलते हैं अपन image frequency, right? FSI is nothing but your image frequency, and image frequency is nothing but FLO. FLO का मतलब क्या होता है, जो तुम्हारी local frequency है जो यहाँ से transmit हो रही है along with that IF. क्योंकि ये FLO तो जा रहा है, FLO क्या है तुम्हारे FRF प्लस IF, तो ये FLO यहाँ से जा रहा है प्लस IF के साथ क्या हो रहा है, मिक्स हो रहा है, तो FLO प्लस IF, सो दैट FSR कॉल्ड एज इमेज फ्रीक्वेंसी, राइट, इमेज फ्रीक्वेंसी. सो देन यू हैव टू कैलकुलेट द टोटल इमेज फ्रीक्वेंसी बाय यूजिंग दैट फॉर्मूला FSI इज इक्वल टू FLO प्लस IF. FLO प्लस IF, FLO का क्या है आपके पास, FRF प्लस IF. क्या है तुम्हारे पास FLO, लोकल ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी क्या है, FRF, रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑफ RF फ्रीक्वेंसी प्लस इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी, ये तुम्हारा हो गया लोकल फ्रीक्वेंसी. वही मैंने क्या किया, ये जो वैल्यू है इसमें ऐड किया, तो मेरा जो FSI जो फाइनल इमेज फ्रीक्वेंसी आएगा, दिस इज द स्टैंडर्ड इमेज फ्रीक्वेंसी फॉर्मूला to calculate the image frequency. FSI is equal to FRF plus twice of IF, because when you have to putting this value in that equation, okay, so we are getting this standard equation FRF plus twice of IF, because FRF as it is rahega, IF plus IF kya rahega mera, twice of IF. This is nothing but your image frequency. So reject, after that we have to calculate the reject image frequency by a single tune circuit. When you have to consider this circuit, after that giving this circuit we have to find out the reject image frequency formula. What is the formula for that image reject frequency, because already we have discussed in the previous lecture. Okay, this is the formula to calculate the reject the image frequency. Mean how to reject that image frequency, because when we have to edit this image frequency we have to remove by using the reject image frequency ratio or reject image frequency formula. This is denoted by alpha, or we can denote by the MR, image frequency ratio. ठीक है, alpha is nothing but your root of 1 plus q square plus, इसको अपन rho भी बोल सकते हैं और f भी बोल सकते हैं. ओके, क्योंकि लास्ट लेक्चर में आपको फॉर्मूला में मैं क्या बताया था, rho बताया था, rho, और we can take the f. ठीक है, आपके ऊपर डिपेंड है क्या यहाँ पे नोटेशन लेना है. सो दिस इज द स्टैंडर्ड फॉर्मूला is given for calculation of a image rejection frequency. Or 1 plus q, q is nothing but your quality factor, jisko apan bolte selectivity, right? Selectivity is nothing but your quality factor. F is nothing but your image frequency ratio, right?
एफ इज इक्वल टू, व्हेन यू हैव टू कैलकुलेट द एफ, एफ इज नथिंग बट योर रेशियो ऑफ अ फ्रीक्वेंसी. एफ इज इक्वल टू एफ एस आई अपॉन एफ आर एफ माइनस एफ आर एफ डिवाइडेड बाई एफ एस आई. दिस इज द रेशियो ऑफ इमेज फ्रीक्वेंसी टू द रेडियो फ्रीक्वेंसी. ओके, दिस इज अ बाइफर्केशन ऑफ अ रो और एफ. ये भी आपको फॉर्मूला ध्यान में रखना है. और क्यू, क्यू इज नथिंग बट योर क्वालिटी फैक्टर. लास्ट टाइम यू हैव डिस्कस क्वालिटी फैक्टर ऑफ सेलेक्टिविटी इज इक्वल टू एफ आर एफ अपॉन बैंडविड्थ. दिस कॉज वेन यू हैव टू कैलकुलेट द सेलेक्टिविटी और क्यू, दैट टाइम दिस फॉर्मूला इज यूज. ओके, क्यू इज नथिंग बट योर एफ आर एफ डिवाइडेड बाय बैंडविड्थ. ओके, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला टू कैलकुलेट द सम ऑफ द पैरामीटर रिलेटेड विद द सुपर हेटरोट्रेंड रिसीवर. ओके, लेट्स वी टेक वन ऑफ द प्रॉब्लम रिलेटेड विद दैट सुपर हेटरोट्रेंड रिसीवर. ओके, here the calculate the image rejection of a receiver having the RF amplifier and IF, nothing but your intermediate frequency at 450 kilohertz. Means जो तुम्हारा 450 kilohertz के अंदर IF जो है उसके ऊपर आपको क्या निकालना है, image rejection frequency ratio निकालना है. If quality factor Q रिलेवेंट कॉइल आर 65, क्यू की वैल्यू दी गई है मुझे कितना 65, बिकॉज द सेलेक्टिविटी डज नॉट हैव एनी यूनिट, राइट. क्यू इज द क्यू इज द क्वालिटी फैक्टर ऑफ सेलेक्टिविटी ऑफ अ कॉइल इज 65 एट अ इनकमिंग फ्रीक्वेंसी ऑफ 1200 किलोहर्ट्ज़ एंड द 20 मेगाहर्ट्ज़. बिकॉज एट द एंटीना हियर वी हैव रिसीव द टू फ्रीक्वेंसी, विच फ्रीक्वेंसी एफ आर एफ वन जो तुम्हें दिया गया है, दिस वन एफ आर एफ वन, एंड सेकंड फ्रीक्वेंसी क्या है तुम्हारी 20 मेगाहर्ट्ज़. ये जो दो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे रिसीव हो रहा है, ये दो फ्रीक्वेंसी के ऊपर मुझे क्या निकालना है, इमेज रिजेक्शन रेशियो निकालना है. अगर यहाँ पे तीन फ्रीक्वेंसी दिया रहता है, फॉर एग्जाम्पल वी हैव रिसीव द थ्री फ्रीक्वेंसी, तो अपन कैसे बोल सकते हैं एफ आर एफ वन, एफ आर एफ टू एंड एफ आर एफ थ्री, बिकॉज एट द एंटीना वी हैव रिसीव द मल्टीपल नंबर ऑफ अ फ्रीक्वेंसी, राइट. Multiple number of a frequency, by using that multiple number of a frequency we can calculate the different parameter like selectivity, like the image rejection ratio, like that. Okay, so here whatever the content is given in your problem, so by using that content we can calculate the sum of the parameter. Here in that problem we have to calculate the image rejection of a given frequency, image frequency ratio nikalna hai of a given frequency, means FRF and एफ आर टू, ये दो फ्रीक्वेंसी के ऊपर मुझे क्या निकालना है, इमेज रिजेक्शन रेशियो निकालना है, मीन अल्फा वन एंड अल्फा टू फॉर दैट एफ आर वन एंड एफ आर टू, राइट. सो हियर हियर द गिवन वैल्यू ऑफ एफ आर वन, दिस इज द कैरियर फ्रीक्वेंसी इज नथिंग बट योर 1200 किलोहर्ट्ज़, दिस इज नथिंग बट योर कैरियर और रिसीवर फ्रीक्वेंसी. सेकंड थिंग इज आर एफ टू, दिस इज अनदर फ्रीक्वेंसी वी हैव रिसीव्ड 20 मेगाहर्ट्ज़. दिस टू एफ आर एफ वन एंड एफ आर एफ टू, दिस टू फ्रीक्वेंसी वी हैव रिसीव्ड फ्रॉम दैट एंटीना, राइट. एंड एफ आई एफ मीन इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी दी गई है मुझे, कितना है मेरा इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी रिसीवर हैविंग द आरएफ एंड आईएफ एम्पलीफायर की रिसीवर जो फ्रीक्वेंसी है, तो कितना है मेरा 450 किलोहर्ट्ज़. जो तुम्हारा इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी है सेंट्रल फ्रीक्वेंसी, वो कितना दिया है मुझे 450 किलोहर्ट्ज़. मीन जब मैं 450 किलोहर्ट्ज़ पे जब ये ट्यून करता हूँ मेरा सर्किट, कौन से सिग्नल को एफ आर एफ एंड एफ आर टू, तो मेरा इमेज रिजेक्शन रेशियो कैसे फाइंड आउट किया जाएगा, और इमेज रिजेक्शन रेशियो हाउ टू कैलकुलेट द इमेज रिजेक्शन रेशियो बाय यूजिंग दैट टू फ्रीक्वेंसी हैविंग द सेंटर फ्रीक्वेंसी और हैविंग द इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी 450 किलोहर्ट्ज़, राइट. एंड क्यू इज ऑल्सो गिवन. सो बाय यूजिंग दैट ऑल दिस पैरामीटर इज गिवन हियर, सो अकॉर्डिंग टू दैट फॉर्मूला कैलकुलेट द इमेज रिजेक्शन रेशियो. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर दैट इमेज रिजेक्शन रेशियो अल्फा? अल्फा इज इक्वल टू रूट ऑफ 1 प्लस क्यू स्क्वेयर इंटू एफ स्क्वेयर. इसका स्क्रीनशॉट लेके रखो आप, क्योंकि दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला टू कैलकुलेट द इमेज रिजेक्शन रेशियो. सो वी हैव टू कैलकुलेट द इमेज रिजेक्शन ऑफ अल्फा फॉर एफ आर एफ वन एंड एफ आर टू, बिकॉज अल्फा वी हैव टू कैलकुलेट फॉर दैट टू फ्रीक्वेंसी एफ आर दिस एफ आर एफ आर एफ वन एंड आर एफ टू फ्रीक्वेंसी. So this is a standard formula we have to calculate the image rejection. So what is the F? F is nothing but FSI upon FRF minus FRF divided by FSI, because this is the inversely proportional to each other. Okay, this is the nothing but your ratio. Ratio of image frequency to the radio frequency called as the image frequency ratio. F is nothing but your image frequency ratio. Right? So this is the elaborated this formula
बाय यूजिंग दैट व्हेन वी हैव टू कैलकुलेट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कैलकुलेट द एफ आर एफ वन. अपन पहले क्या करेंगे, वी हैव टू कैलकुलेट द अल्फा फॉर दैट फ्रीक्वेंसी एफ आर एफ वन. सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कैलकुलेट द एफ, वी हैव टू कैलकुलेट द एफ. सो दिस इज द एफ, नथिंग बट एफ एस आई डिवाइडेड बाई एफ आर एफ माइनस एफ आर एफ डिवाइडेड बाई एफ एस आई. ओके, इन दैट फॉर्मूला फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कैलकुलेट द एफ एस आई. एफ एस आई इज नथिंग बट योर इमेज फ्रीक्वेंसी. क्या है तुम्हारी इमेज फ्रीक्वेंसी, एफ एस आई. एफ एस आई क्या है तुम्हारा, एफ एस आई वन. वन के लिए मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ तो वन लूंगा. तो एफ आर एफ, वट इज द फॉर्मूला फॉर दैट एफ एस आई. एफ एस आई इज नथिंग बट योर एफ आर एफ प्लस ट्वाइस ऑफ आई एफ, राइट. दिस इज अ फॉर्मूला, दिस इज अ स्टैंडर्ड फॉर्मूला, एफ एस आई इमेज फ्रीक्वेंसी, राइट. सो इन दैट फॉर्मूला वी हैव टू पुट अप दिस गिवन वैल्यू, राइट. सो हियर वी हैव टू कैलकुलेट द अल्फा, और वी हैव टू कैलकुलेट द अल्फा फॉर दैट रेडियो फ्रीक्वेंसी आर एफ वन. सो हियर इमेज फ्रीक्वेंसी फॉर द रेडियो फ्रीक्वेंसी वन, फ्रॉम दैट फॉर्मूला वी हैव टू पुट अप दिस वैल्यू एफ आर एफ वन. हाउ मच वैल्यू इज गिवन फॉर दैट आर एफ वन, 1200 kilohertz. Here 1200 into 10 to the power 3 plus twice IF. Intermediate frequency कितना दिया गया है मुझे, because this intermediate frequency is common to both of these signal FRF1 and FRF2. So here IF is nothing but your 450 into 10 to the power 3. Okay, then you have to put up this all the value in that equation. We are getting the image frequency. We are getting the image frequency for the radio frequency 1. Here 2100 kilohertz, this is the standard frequency we are getting from that formula, right. Yahan tak samajh mein aaya sabhi ko, is it clear, yes or no? Hello. Haan sir. Okay, second fir aapne ko kya dekhna hai, f एफ एस आई तो निकल गया अपना, राइट. तो अपने को अभी क्या निकालना है, इमेज इमेज रेशियो निकालना, इमेज फ्रीक्वेंसी रेशियो निकालना है. तो इमेज फ्रीक्वेंसी रेशियो फॉर द आर एफ वन इज इक्वल टू एफ आई. जो वैल्यू मैंने फाइंड आउट की है वो मैंने यहाँ पे लिखी है. एफ आर एफ दिया गया है, तो हियर वी हैव टू पुट अप दिस वैल्यू बाय पुटिंग दिस गिवन वैल्यू. सो वी कैन कैलकुलेट द इमेज फ्रीक्वेंसी रेशियो फॉर द रेडियो फ्रीक्वेंसी आर एफ वन इज नथिंग बट योर 1.178, राइट. बिकॉज इट हैज नो यूनिट, बिकॉज दिस इज अ इमेज फ्रीक्वेंसी रेशियो. बिकॉज वेन यू हैव टू पुट अप दिस वैल्यू, दिस ऑल दिस रेशियो वी कैंसल, सो दैट इट डज नॉट हैव एनी वैल्यू फॉर द इमेज इमेज फ्रीक्वेंसी रेशियो. सो एफ वन इज इक्वल टू 1.178, दिस इज अ इमेज फ्रीक्वेंसी रेशियो. Similarly, we can calculate the image frequency ratio for the FRF2, another frequency, because in that receiver we have received the two frequency, RF1 and RF2, right? So we have to calculate the frequency, image frequency ratio 2, F2 is equal to same formula we have to use here, FSI2, FRF2, this formula here, and in that formula we have to calculate the image frequency FSI for that RF2. So this is a formula to find out the image frequency FRF plus twice of IF. So RF is given, RF2 is given in your problem, 20 into 10 10 to the power 6, 20 megahertz diya gaya hai. Megahertz ka matlab kya hota hai, 10 to the power 6. प्लस ट्वाइस एज इट इज आई एफ फ्रीक्वेंसी दी गई है मुझे 450 किलोहर्ट्ज़. तो 450 इंटू 10 टू द पावर 3 किलोहर्ट्ज़ को लिखने की जगह मैंने क्या लिखा, 450 इंटू 10 टू द पावर 3. सो फ्रॉम दैट टेकिंग दिस गिवन वैल्यू हियर, सो फाइंड आउट द इमेज फ्रीक्वेंसी, फाइंड आउट द इमेज फ्रीक्वेंसी. हाउ मच इमेज फ्रीक्वेंसी वी आर गेटिंग फ्रॉम दैट वैल्यू, 20.90 मेगाहर्ट्ज़, 20.90 mega. This is the image frequency for radio frequency 2, right. This is the image frequency for the radio frequency 1. This is the image frequency for the radio frequency 2. Okay, here we have got the two value, image frequency for the radio frequency 1 and radio frequency 2. From that value we can calculate the alpha, because in that problem what we have to calculate, the image frequency
सॉरी रिजेक्शन ऑफ इमेज फ्रीक्वेंसी रिजेक्शन रेशियो, क्या निकालना है अपने को, इमेज फ्रीक्वेंसी रिजेक्शन रेशियो, मीन्स वो जो इमेज फ्रीक्वेंसी जो मिली है मुझे कौन सी, एफ आई एंड एफ एस, सॉरी दिस एफ वन एंड एफ टू, जो मुझे फ्रीक्वेंसी मिली है, तो एफ वन एंड एफ टू जो फ्रीक्वेंसी मिली है मुझे, कितनी मिली है, एफ वन 1.178 एंड एफ टू कितना है, मतलब 0.088, ये जो मुझे मिला है कौन सा फ्रीक्वेंसी रेशो, फ्रीक्वेंसी रिजेक्ट फ्रीक्वेंसी इमेज फ्रीक्वेंसी जो मिली है मुझे एट द आउटपुट ऑफ आई एफ एम्पलीफायर, वो इमेज फ्रीक्वेंसी को रिजेक्ट करने के लिए मैं कौन सा फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, अल्फा इमेज रिजेक्शन फ्रीक्वेंसी रेशियो। व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर दैट अल्फा, अल्फा इज इक्वल टू रूट ऑफ 1 प्लस क्यू स्क्वेयर इंटू एफ स्क्वेयर, दिस इज द फॉर्मूला, अल्फा इज इक्वल टू 1 प्लस क्यू स्क्वेयर इंटू एफ स्क्वेयर, एंड दिस अल्फा वी हैव टू कैलकुलेट द टू अल्फा बिकॉज वी हैव टू कैलकुलेट द इमेज रिजेक्शन ऑफ इमेज फ्रीक्वेंसी फॉर द टू फ्रीक्वेंसी एफ आर एफ वन एंड एफ टू, राइट। सो हियर लेट्स वी हैव टू कैलकुलेट द अल्फा वन फॉर द इमेज फ्रीक्वेंसी एफ वन, राइट। तो अपने के पास क्वालिटी फैक्टर दिया गया है, एफ वन निकाला है अपने, ठीक है, अपने को एफ वन निकालना है, तो वी कैन पुट अप हियर एफ वन, सो बाय यूजिंग दैट फॉर्मूला वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ इमेज रिजेक्शन रेशियो, राइट। सो इमेज फ्रीक्वेंसी रिजेक्शन रेशियो, सो वी हैव टू पुट अप दिस क्वालिटी फैक्टर 65 स्क्वेयर इनटू जो एफ वन जो मिला है मुझे, एफ वन कितना है मेरा 1.178, हियर 1.178 स्क्वेयर, राइट। सो बाय यूजिंग दैट फॉर्मूला बाय सॉल्विंग दिस इक्वेशन टू गेट द अल्फा वन इमेज रिजेक्शन रेशियो फॉर द फ्रीक्वेंसी इमेज फ्रीक्वेंसी एफ वन, राइट। तो मेरा इमेज रिजेक्शन फ्रीक्वेंसी रेशियो कितना है फॉर द रेडियो फ्रीक्वेंसी फॉर द इमेज फ्रीक्वेंसी एफ वन, तो 76.57 मीन्स मुझे इतना वैल्यू लगेगा किस रिजेक्ट करने के लिए, किसको रिजेक्ट करने के लिए, इमेज फ्रीक्वेंसी को रिमूव करने के लिए मेरा रिजेक्शन रेशियो कितना होना चाहिए, अल्फा वन इज इक्वल टू 76.57, राइट। सिमिलरली वी कैन फाइंड आउट द अल्फा टू, ओके, इमेज रिजेक्शन फ्रीक्वेंसी फॉर द इमेज फ्रीक्वेंसी एफ टू, सिमिलरली वी हैव पुट अप दिस फॉर्मूला 1 प्लस क्यू स्क्वेयर इंटू एफ टू स्क्वेयर, क्वालिटी फैक्टर क्यू दिया गया है 65 स्क्वेयर, एफ टू कितना निकला है मेरा, एफ टू कितना है मेरा, दिस इज एफ टू 0.0880, राइट, 0.0, वही वैल्यू मैंने क्या किया यहाँ पे, वी हैव टू पुट अप दिस वैल्यू इन द एफ टू, सो बाय सॉल्विंग दिस इक्वेशन वी कैन गेट द इमेज रिजेक्शन रेशियो, ओके, 5.810. So we are getting the image rejection ratio alpha 1 76.61 and alpha 2 is 5.810. From that value we can conclude, what conclude we have because the alpha 1 is more value, because more rejection ratio, more rejection value to remove the frequency, image frequency f1. Why? Because the value of image rejection ratio is 76.61 because it is having the large image rejection value to reject the image frequency of a f1, right. Then similarly alpha 2 it's having the less value, less image rejection value to remove the this image frequency for the f2, okay. Is it clear all of you, is it clear or not? Yes, sir. Hello. Yes, sir. समझा क्या आपको? हाँ सर. Because in that problem it is a very important thing is that formula. If you have to know the which formula is used to reject that image frequency. Okay, अगर formula अगर आपको याद है तो we can calculate the any kind of a parameter. Right? Is it clear? हेलो, हाँ सर, यस सर, ओके, समझा आपको सभी को? यस सर, यस सर, ओके,
तो दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम एवरी टाइम दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम विल बी आस्क्ड इन योर एग्जामिनेशन, ठीक है।